खोल आगे तो कमरा था पहले ही बदला है उधर डिस्चार्ज सीधी ले आगे तो नहीं हुई है कोई चक्कर वाला नहीं देता था तो परली दीवार पर नाला रखी यार वीडियो बना रही वो साथ ले जाओ चले आ आधा फरमान आधा जदीद यदि कलर वीडियो बन जानी चाहिए ना अनबॉक्सिंग कंप्रेसर है मैंने स्टार्ट